जंगल में एक बड़ी नारंगी बिल्ली तारा आम के पेड़ के नीचे पहुंची और सोचा, आज आम मेरे हैं। लेकिन वह फिसल गई। छोटा बंदर आया और बोला, ये आम मेरे लिए हैं। तारा चिल्लाई, नहीं, ये भी मेरा हक है। और आम के रस में चिपचिपे हो गए। जंगल के सारे जानवर हंसी से लोटपोट हो गए। आखिर में तारा ने कहा, ठीक है, रस बांट लेते हैं, लेकिन आम मेरे लिए हैं। और दोनों मजेदार नृत्य